गाने सुनना छोड़ोगे अगर तेरे घर पे मैं छोड़ा मेरा जैसे रणवीर से तू भी चोरी बढ़िया लागे बात पूछना चाहता हूँ, छत्तीसगढ़ में बिलासपुर में कौन कौन अपनी प्रेमिका से प्रेमी से लॉयल है? जरा हाथ उठाओ। सारे कोई झूठ तो नहीं बोलता एक दूसरे से। मैं चाहता हूँ अगर उनकी कोई गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड आए हुए तो उनको जरा मोबाइल चेक करना, व्हाट्सएप पे मैसेज चेक करना किसकी किसकी। एनीवे मैंने लिखा है कि लॉयल रहूंगा मैं, लव यू कहूंगा, लॉयल रहूंगा मैं, लव यू कहूंगा, किसी के भी प्यार में ना मैं बहूंगा, सच्ची ना मैं बहूंगा, कभी किसी मिठाई पकी कोई भी डिमांड ना पेश करूंगा, मगर छोड़ेगी अगर तेरे घर में अगला गाना नहीं गाऊंगा जब तक हर एक आदमी उसको अपने शहर की कसम, उसको अपने देश की कसम मुझे नाचता हुआ नहीं दिखाई देगा। ओके